वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। तो ये बोर्ड देखिए आप 4040 का है। ये पुराना, बहुत पुराना है, यूनिवर्सल कंपनी का आता था। और ये देखिए इसका जान है, बहुत ही पुराना हुआ है फिर भी ठीक ठाक। वार्निश चढ़ा हुआ है इस पे, तो जंग लगा है लेकिन उतना भी नहीं। और आउटपुट में ये 012 और 606 का है। हमारा तो केवल 012 ही यूज करना है। और इसमें 2 ऐसे लगा हुआ है, देखिए अब। और पुराना, इतना पुराना हुआ है कि देखिए वायर भी सड़ गया है। तो पहले हम तो इसको क्लीन कर लेते हैं, बाद में देखते हैं क्या आईसी ठीक है कि नहीं और काम में आता कि नहीं। तो चलिए पहले हम इसका वायर निकाल लेते हैं, फिर इसका सफाई कर लेते हैं। थोड़ा सा थिनर से करेंगे। सफाई करने के लिए तो हम थिनर यूज कर रहे हैं। आप चाहे तो पेट्रोल भी यूज कर सकते हैं। हमारे पास थिनर है तो मैं थिनर ही यूज करूंगा। चलिए इसको साफ कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही मुश्किल से थोड़ा सा ही साफ हो पाया। बहुत ही गंदगी अंदर लगा हुआ है, लेकिन निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो चलिए इसको वायरिंग कर लेते हैं। इसका वेस्टेबल पार्ट अभी यूज नहीं करेंगे, बाद में यूज करेंगे। अभी जस्ट फिलहाल देखते हैं कि ये आईसी अच्छा है कि खराब है। अगर आईसी ठीक है तो फिर बाद में एक और भी वीडियो आएगी वेस्टेबल की। चलिए इसको वायरिंग कर लेते हैं।
दोस्तों अब इसको हमने कनेक्शन कर दिया है। दूसरे पिन पर हमारा इन जाएगा हेडफोन, और जो जैक आता है ना उसका इन जाएगा इसमें। पिन नंबर 2 और पिन नंबर 10 और 12 हो गया हमारा स्पीकर का, और 11 का हो गया हमारा प्लस पॉजिटिव का है, और ये वाला हो गया हमारा नेगेटिव पूरा बॉडी का। इसका भी सेम 2 नंबर पे इन और ग्राउंड हमारा जाएगा ऑडियो। उसके बाद आउटपुट में ये स्पीकर, इसमें 10 और 12 नंबर पिन हमारा हो गया स्पीकर। चलिए इसका हम सीरीज में चेक करेंगे पहले, और स्पीकर लगा के भी देखेंगे। तो फाइनली दोस्तों हमने सारे कनेक्शन कर दिया है, और इसमें हमने अलग से 12 वोल्ट का सप्लाई दिया है, ये पॉजिटिव का और ये नेगेटिव का। इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रहा था तो अलग से सप्लाई देना पड़ रहा है इसमें हमें। ये भी सेम सेम इसी की तरह ट्रांसफार्मर है। हाँ, चलिए देख लेते हैं इसका साउंड टेस्ट। तो आवाज तो काफी अच्छा आ रहा है, बेस भी बहुत बढ़िया। आपने देखा ये तो ठीक ठाक ही काम कर रहा है। चलिए अब पुराना तो है लेकिन काम में आ गया। इसमें छोटा सा एम्पलीफायर घर के लिए बजा सकते हो, 40 ऐसे तो ऐसे ही बढ़िया ही होता है, क्लैरिटी भी बढ़िया मिलती है इसमें। चलिए आज के लिए ये भी ख़त्म, और मिलते हैं अगले वीडियो में। और हमारे चैनल में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना।